स्पेस की आवाज कैसी होती होगी जरा सोचिए। जहाँ कोई हवा ही ना हो वहाँ आवाज कहाँ से आएगी। असल में अंतरिक्ष पूरी तरह से एक वैक्यूम है और साउंड वेव्स वैक्यूम में ट्रेवल नहीं कर सकती। इसीलिए टेक्निकली देखा जाए तो स्पेस एकदम शांत होता है। फिर भी अंतरिक्ष में मौजूद रेडियो वेव्स द्वारा वस्तुओं की आवाज को सुना जा सकता है और स्पेस में मौजूद रेडियो वेव्स को वैज्ञानिकों ने साउंड वेव्स में कन्वर्ट किया है। तो चलिए अंतरिक्ष के उन रहस्यमयी आवाजों को सुनते हैं।